लाइसेंस बन गया आपका? जी सर, बन गया। बना है जी अभी? दिखा सकते हो? सर। हाँ सर, दिखा सकते हैं। चलो इसका एक्सीलेटर लो, पहले मेन एक्सीलरेट करो इसको। तो इतना साउंड नहीं है वैसे, क्यों इतना साउंड? क्या किया हो साइलेंसर में, कुछ करवाए हो एक्स्ट्रा? कुछ नहीं सर, नॉर्मल है सर। नॉर्मल है ये। नंबर प्लेट होना चाहिए, HSRP नंबर प्लेट होता है, हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट नंबर। उसके लिए अप्लाई करो, आप बुक करो उसको। और ये आगे नंबर होना चाहिए वही। पीछे आपने नंबर भी ऐसी मनमानी तरीके से कुछ भी नहीं करना है, नीले पीले हरे में कुछ भी नहीं लिखना है ना। जी सर। जो विधिवत उस पर HSRP नंबर आएगा उसी से करवा लेना। जी करवा। ठीक है। और हेलमेट लगा के ही चलो, और इस पे हीरोगिरी नहीं करना बेटा। हमारी वजह से किसी दूसरे को परेशानी हो तो समझ लो कि हमारा जीना बेकार।